Good morning, everybody. I'm indebted to Honorable Principal Dr. Sapna Nandaji, entire esteemed faculty, which is more like my children, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਦੇ ਵੀ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੁਲਾ ਸਕਦੀ ਹਾਂ, ਡਾਂਟ ਸਕਦੀ ਹਾਂ, ਕੁਛ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ। ਆਈ ਨੋ ਦੈਟ ਆਈ ਹੈਵ ਟੇਕਨ ਦੈਟ ਰਾਈਟ। ਇਟ ਹੈਜ਼ ਨੋਟ ਬੀਨ ਗਿਵਨ ਟੂ ਮੀ, ਬਟ ਆਈ ਹੈਵ ਟੇਕਨ ਇਟ ਰਾਈਟ। ਸੋ ਆਈ ਐਮ ਇੰਡੈਟਿਡ ਟੂ ਈਚ ਵਨ ਆਫ ਦੈਮ ਐਂਡ ਟੂ ਯੂ ਆਲ ਫੋਰ ਗਿਵਿੰਗ ਮੀ ਦਿਸ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਟੂ ਬੀ ਇਨ ਦਾ ਮਿਡਸਟ ਆਫ ਆਲ ਆਫ ਯੂ। ਇਟਸ proud privilege, all right, but it's a sheer pleasure for me to come back to this institution, which I feel that kithe na kithe meri rooh rehndi hai itthe, not since my service here, but since the times when I was new to this profession, and many of these young, now turning grey stalwarts, they were not here. And in 93 I had a taste of yoga, you know, when we organized a state yoga festival here. It was a actual treat, you know, to be a part of that activity. So since then, my association goes deep with this institution as well as discipline. And though I was apprehensive in my public appearance, but the moment Dr. Sapna said that I have to come, I grabbed this opportunity, despite without asking for any permissions from the quarters which needed to give me permission for my outside appearance. So that was the excitement which I had in coming to you and being a part of this yagya which is going on. Without taking much of your time in, you know, becoming retrospective and introspective, I will come down to my topic for the day. I don't know from where this word came, trajectory, and I once again I grabbed it. You know, I did not know what I'll do under this, but the word fascinated me, so I made it a part of my talk today. Somehow I felt that tracing out the trajectory is needed, is much needed, especially when I am aware of the fact that I am sharing my thoughts with the future yoga teachers and of course the film division people from Chandigarh University. I am much fascinated by their presence, because you people, I believe this is the group. Okay, where are they? Can I have a look? Okay, because they are the people who catch the emotions, who catch the thoughts through the eye of their, not only the cameras, but through their own eyes, because perceptions matter. And for yoga, I think I need not say how important it is for the students of yoga, and especially when you become teachers of yoga, to be well versed with the human thought processes. It is important. And whenever we talk of human thought, it becomes all the more vital to know the source of origin of our thoughts. So perhaps that forced me to take up this topic, trajectory of the yoga, yesterday, today, and tomorrow. So here is a piece of text which you all can go on reading. It's within quotes. It says, I'll read it out for you.
The science of yoga is the scientific basis of modern yoga as exercise in human sciences such as anatomy, physiology, and psychology. Yoga's effects are to some extent shared with other forms of exercise, though it differs in the amount of stretching involved, and because of its frequent use of long holds and relaxation, its ability to reduce stress. Yoga is here treated separately from meditation, which has effects of its own through yoga and meditation. Though yoga and meditation are combined in some schools of yoga. This is within quotes. This is a quotation which, when I clicked on Modern Times favorite assistant for knowledge, I will not call it information, because majority of us are treating information technology and all the gadgets which information technology is providing to us, we are taking them as the sources of knowledge. Why I picked up this quote, which according to my personal opinion is much ill-suited to explain the grand discipline of yoga, because for anybody and everybody who belongs to the contemporary age, this IT infest age, we are too much infested in the IT sector and too much dependent on IT sector. This is the information which comes to us, which we take up as knowledge. So, since I am talking to the students of yoga, I believe you all will agree with me that this previous slide, Rahulji, previous, am I reading it right? Okay. So this definition of yoga, or this information sharing about what yoga is, I'm sure you all will agree that this is much ill-suited to describe the discipline of yoga. I believe this explains fairly my concern why I took it up, because majority to whom you are going to consider as your students, they'll be considering yoga as something which is concerned about exercises, where yoga and meditation is being treated differently, where postures are being given over emphasis. Emphasis has to be there. It has to be important segment, all right, but that is not the be all and end all of yoga. So in light of this discovery by IT information, and I love to call it industry, because somehow after the passing of the industrial revolution in 16th century, perhaps we have never left industry. So much so that we are converting everything into industry. Education has become an industry. And yoga has already been converted into industry. And soon perhaps there's a lot of tussle going on the national scenes. Perhaps agriculture also will become soon to be industry, right? So much of industrialization, and it is the gift of this IT industry that we are being given such type of definitions of yoga, right? So in light of this, I want you all to join together with me in tracing out the trajectory of yoga, which today perhaps, again, it is my personal perception. You please may not agree with me, and I will love if you disagree with me. Much maligned, much used, and much misunderstood word, yoga. And I will start right from its pronunciation. Especially, I'm reminded of all my years which I spent here teaching B.Ed. yoga students, that please, sabse pehle iska uchcharan shuddh karo. Please don't call it yoga. Please start calling it yoga. Unless you are Gunnidhi ji,
है नहीं, अनलेस संस्कृत में बोल रहे हैं तो हल्का सा ह की आवाज आएगी, वरना इट्स योग। योगा तो अंग्रेज बोलते हैं, जिनको ये नहीं मालूम कि हमारे यहाँ जो वर्णमाला है उसके हर एक के पीछे छोटे अ की आवाज आती है, तो इसलिए वो इट्स स्पेल्ड लाइक वाई ओ जी ए, इट्स नॉट टू बी प्रोनाउंस्ड एज योगा, इट्स योग। सो आई विल स्टार्ट इट फ्रॉम हियर दैट राइट फ्रॉम प्रोनाउंसिएशन टू द सोल ऑफ योग that has been much misunderstood, I believe so. I may be wrong, I'm not saying that I'm right. So initiating its journey almost with the known history of mankind, leaving mythology aside, I'm not going into mythology, I want to, since the theme of the conference says that it is scientific attitude, so I'm leaving out mythology. But from the known history of humankind, the term yoga has come associated with the history of the इधर वाला, लेफ्ट वाला, ओके। सो आई वाज गोइंग रॉन्ग। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, टेकिंग द मीनिंग ऑफ ट्रेजेक्ट्री, इट्स द पाथ ऑफ अ बॉडी एज इट ट्रेवल्स थ्रू स्पेस। सो टू थिंग्स आर इम्पॉर्टेंट, दैट पाथ इज ऑलवेज ऑफ अ बॉडी विच इज ऑक्यूपाइंग अ स्पेस, सो दैट इज इम्पॉर्टेंट। And when we trace the path, that means that body is already moving. The ordered set of intermediate states assumed by a dynamical system as a result of time evolution. Nothing is mine, I have borrowed everything from the friendly IT industry only. These are the meanings which are given in the Wikipedia of the word trajectory. So it is two things I want to emphasize, both the things are written in red. Dynamical system, dynamics means that it is ever changing, perhaps so is life. Can someone ever say that life is like this and full stop? At least a living person cannot say that. Why? For the simple reason that life moves on. And with every movement, what is imminent? What is definitely going to happen? Change. Very good. Absolutely right. You are. That with every movement there has to be a change. So dynamism is a part of this discipline. Remember that. Those who will always want it to be stuck along the definite lines will be mistaken, perhaps, because it's a dynamic thing. It's not static, it's not stationary. It's not that as if somebody has made it dead. We don't want to. We don't want it to become a dead discipline. We want it to be vibrant discipline, to be living discipline, dynamic discipline. Right? That is one thing. Second is, it is a system. Now, what is the difference between a system and an ordinary organism? System has to be a combination of many things and it has to be in order. The moment you will disturb the ordained order, there will be chaos. System always has to be systematic. The moment you try to make it asystematic or unsystematic, it will lose its color, it will lose its sheen, it will lose its shine. So it is important that we treat it, we understand that yoga is one thing, it is dynamic, second, it is system, and third, it is set against the greatest ever factor in human life, time. Time is never stationary.
Time is something which has to move on and on and on. Time will never stop. So, and it is time which spells out the evolution process, the change process, right? And metaphorically, of course, trajectory means a course of development such as that of war or career. This is just an example that a course of development. Again, I have a problem. I'm a very problematic person, in fact. So I have a problem with the word development. Why? Because all the years when I was growing, now of course I have reached that stage where growing does not seem to be possible, but still growing, right? But all those years when I was growing, you know, there were constant jargon which I used to hear that we are developing. कोई political leader सुन लो, कोई economic leader सुन लो, कोई world leader सुन लो, कोई teacher सुन लो, कोई माँ बाप ही सुन लो, development करनी है. What do you mean by development? Since the 60s when I started my formal education, to 90s when I finished my formal education, and to maybe 20s when I finished my teaching, formal teaching career also, I've been hearing this word development, बहुत development हो गई, पता नहीं हुई कि नहीं. I want all of you to take this word with a pinch of salt, कि development हो भी रही है. पता चला 21वीं शताब्दी आते आते हमें पता चला हमारे सभी इम्पॉर्टेंट रिसोर्सेस, लाइफ गिविंग रिसोर्सेस आर नो मोर अवेलेबल टू अस इन प्लेंटी. दैट बाउंटीज ऑफ नेचर वी हैव फिनिश्ड एंड वी केप्ट ऑन सेइंग दैट वी आर डेवलपिंग. हमें तो ये भ्रमित किया गया कि हम डेवलप कर रहे हैं और हम सोचते भी रहे कि हम डेवलप हो रहे हैं. सो इज इट रियली डेवलपमेंट? Is every trajectory to be taken as development? Perhaps not. Again, whatever I will say, majority of it will be my personal opinion. So this is my personal opinion that not always we are developing. Not always the path which we choose is the path of development. Development करने के लिए शायद बहुत सी effort लगती है. A lot of an effort which perhaps goes into the making of a teacher also. I read once upon a time when I was a B.Ed. student that teaching is not ordinary person's profession. It is a special profession because it needs a lot of effort. And the person who wrote that was none less than Henry Von Dyke, greatest educationist recognized in the world history. And he wrote that teaching requires blood, sweat, and tears. A lot of effort goes into the making of a teacher. And anyone who is a thinking individual is definitely a teacher. Teacher banne ke liye zaruri nahi ki B.Ed. ki degree ho. Koi sadharan vyakti jo hame baat samjha jata hai, जो हमें जीवन का जीने की कला समझा जाता है, दैट पर्सन क्वालिफाइज टू बी अ टीचर. एंड अगेन आई डोंट नो, आई एम परहैप्स ईजीली इम्प्रेस्ड बाय वॉट एवर हैपन्स इन माई सराउंडिंग्स. सो द लेटेस्ट एजुकेशन व्हेन यू नो पीपल स्टार्टेड सेइंग फार्मर्स दे आर अनएजुकेटेड, हाउ डू दे नो दैट वॉट इज वॉट? परहैप्स दे आर टीचिंग अस अ लॉट. सो एनी वन हु इज टीचिंग, anyone who wants to be called as a teacher must understand what development is. Please do not be taken in by this fancy word development. Socho, zara ruko jab koi kehta hai ki ye tumhare development ki khatir hum keh rahe hain, to waqai mein socho ki kya waqai se develop karenge. Development is always a positive term.
And you should not allow as teachers, and especially as yoga teachers, to allow anyone to mislead you under the name of development. So this is my humble submission that while tracing this trajectory, please understand that have we really developed? Has the discipline really developed? There is a difference between growth and development. Growth has to happen. You can't stop it. But development is always qualitative in nature. So please take it with a pinch of salt. It's the curved path, something hurtling through space. Hurtling means which is moving and moving with a great speed. And time is something which moves always with great speed. Kabhi rok saka hai bhala chalte waqt ko koi? Koi bhi nahi rok sakta. So it is hurtling through the space, especially that of a projectile from the time it leaves the muzzle of the gun. So the time when yog left the muzzle of the gun was the inception of human history. The inception of human being, the birth of human beings. Jaise hi manushya ya manav ki ijaad hui, uske saath hi, chahe uska naam us samay kuch bhi raha hoga, पर योग की इजाद भी साथ की साथ ही हो गई थी. क्यों? फॉर द सिंपल रीजन दैट दिस क्रिएशन ऑफ नेचर वॉज डेफिनेटली डिफरेंट देन द अर्लियर क्रिएशन ऑफ नेचर. चाहे वो पेड़ पौधे थे, चाहे वो जानवर जगत था, जीव जगत था, पर मनुष्य उससे थोड़ा सा फर्क था. द कैपेबिलिटी विच परहैप्स डिस्टिंग्विश्ड मैन द पावर ऑफ थिंकिंग that made us different, all the human beings. So from that time onwards it started, and today we will like to go through its past, the trajectory of yoga yesterday, today and tomorrow. As I told you that we draw upon a lot from our past, there are no two opinions about it, and nobody can deny this, that whatever we are today, definitely it has come from the past. So it is important to know your past for two reasons. First, of course, for the pure knowledge reason, that we must know as to what is what. That is first thing. But second is more important because we have to learn from it. And anyone who is interested in knowledge, not information. Agar sirf information ikatthi karni hai, then it is not important at all to know your past. But if you want to have knowledge, gyan archit karna hai aapne, to phir ye zaruri ban jata hai, balki lazmi ban jata hai, ki aapko apka past zarur pata hona chahiye. Maloom to hona chahiye ki aap kahan se aaye hain. What is the root of your origin? Or your belongingness. So from that perspective, I want you to learn through the medium of the grand knowledge which has come to us. One of such, very happily and proudly we have accomplished this encyclopedia of 10 or 12 books in your library. It's a quote from that book only. 12 किताबों का एक इंसाइक्लोपीडिया मैरून कलर में आपकी लाइब्रेरी में पढ़ा है, तो उसको कभी मौका मिले तो पढ़ ज़रूर लेना. उसमें से दो मैंने अपनी पर्सनल कॉपीज़ ख़रीद ली थी क्योंकि बहुत महंगा था, दो तो मैंने ख़रीद ही ली थी. तो उनमें से जब मुझे पता चला कि मुझे अपने कॉलेज में जाना है, तो मैंने एक किताब छपाक से निकाल ली और उसमें से ये कॉपी करके लिखा है. तो इसलिए फैंसी कर रही हूँ, इसलिए आपको इन्वाइट कर रही हूँ कि कभी लाइब्रेरी के दर्शन कर लेना ज़रूर. ठीक है, मुझे मालूम है कि ये हॉल बहुत इम्पॉर्टेंट है, पर वहाँ भी कभी कभी जाया करो. ठीक है, सो इन वन ऑफ दोज इंसाइक्लोपीडियाज, आई बिलीव इट इज़ अबाउट द हिस्ट्री ऑफ कॉन्शियसनेस, इट्स अ वॉल्यूम अबाउट द डिवेलपमेंट ऑफ, इट इज़ अ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रोजेक्ट, और बहुत बड़े स्कॉलर्स ने लिखा हुआ है वो इंसाइक्लोपीडिया. 12 की जो सीरीज़ है उनमें से एक का नाम शायद है development of the history of consciousness, and in that the writer is K. Ramakrishna Rao, he says
about yoga that it's a classical Indian tradition and is more than Hindu or Vedic view of life. ये जो भ्रांतियाँ फैलाई जाती हैं ना और भ्रम फैलाए जाते हैं, मैं चाहती हूँ, मेरी दिली ख्वाहिश है कि योग के विद्यार्थी इनसे ऊपर रहे, जो वाकई ही योग के विद्यार्थी हैं और जो योग के प्रचारक बनने जा रहे हैं. इट डज नॉट बिलोंग टू, एंड फॉर दैट मैटर लेट मी शेयर माई पर्सनल परसेप्शन अबाउट नॉलेज एंड इंफॉर्मेशन कि ये ठीक है, अमेरिका ने पेटेंट का रूल लागू कर दिया होगा और दुनिया ने उसे मान भी लिया होगा, पर नॉलेज, अगर मैं बहुत ही अभद्र भाषा का इस्तेमाल करूं, तो ज्ञान किसी के बाप का नहीं है. ये सामूहिक मानवता ने मिलकर के अर्जित किया है, किसी एक व्यक्ति विशेष, किसी एक समय, किसी एक मुल्क, किसी एक जाति, किसी एक श्रेणी का कोई श्रेय नहीं जाता कि वो कहे, या यूं कहे कि वो छप्पड़ मार करके बैठ जाए कि ये हमारा है. हमारा नहीं है, ये सामूहिक है. और कृष्ण रामा राव जी लिखते हैं दैट इट इज़ अ मिथ टू से दैट योग बिलोंग्स ओनली टू हिंदू और वैदिक कल्चर. एंड व्हाई फर्दर ही सेज, बिकॉज वी कैन ट्रेस इट्स रूट्स from the migrating Aryans who came to India and this diaspora of geographical region and to the Indus Valley civilization which were already existing, which was already existing at that time, and thirdly the local traditions and culture, because to trace out the local culture it is even beyond the history. Tracing the history, right? So the known history says that the origin of yoga is a combined contribution of these three known brands of human civilization, right? So ye Rama Rao ji hi likhte hain us encyclopedia mein that it's a wholesome amalgamation. Now students of science, when does amalgamation take place? And what are the characteristics of amalgamation? It's a scientific change where everyone and every component loses its original identity to give shape to a newer ones. So it is an amalgamation. You cannot separate it out. Ye to Hindustan ka tha, ye to Persian tha, ye to European tha. No, ye hum sabka tha. So that is first thing which I want to share. That because this is a history, आप इसको झुटला नहीं, जो known facts of history हैं आप उसको झुटला नहीं सकते और झुटलाना चाहिए भी नहीं. Why? Because झूठ जो होता है वो हमें हमेशा तकलीफ देता है. जब भी आप झूठ के सहारे अपना जीवन व्यतीत करने की कोशिश करते हो तो वो झूठ जो है आपको खुल के जीवन जीने नहीं देता. तो इसलिए लाजमी बन जाता है जो जीवन खुल के जीना चाहता है, और मेरे ख्याल योग हमें खुल के जीवन जीना ही सिखाता है ना. एम आई राइट? जीने की कला ही है ना. वी ऑलवेज से इट्स अ वे ऑफ लिविंग लाइफ. यही कहते हैं ना हम योग के बारे में दैट इट इज़ अ वे ऑफ लिविंग लाइफ. इट्स नॉट ओनली वे ऑफ लाइफ, इट इज़ वे ऑफ लिविंग लाइफ. तो अगर जीवन हमने खुल करके जीना है, 100% जीना है, तो ये लाजमी है कि हम भ्रमित ना हों, हम सत्य के ऊपर अपने तथ्य सारे आधारित करें. सो दैट इट इज़ नॉट पेनफुल फॉर अस टू नो एज टू व्हाट इज रियल. एंड फर्दर द एनसाइक्लोपीडिया सेज दैट मोक्ष इज द अल्टीमेट परहैप्स पड़ाव या मंजिल कह लो, अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ योग, द अल्टीमेट विच वी वॉन्ट दैट Nothing should be able to bind us. All chains broken. All freedom. But when will you be having that freedom? Freedom from the existential predicament rooted in ignorance. That existential predicament जो हमारा स्वभाव बन जाता है झूठ में ग्रसित रहना, हम उससे ऊपर उठेंगे. जिस दिन हम उससे ऊपर उठ जाएंगे, all chains will automatically be broken.
फिर हम सुकरात बन सकते हैं, फिर हम अरस्तु बन सकते हैं, फिर हम जीसस क्राइस्ट बन सकते हैं, फिर हम राम बन सकते हैं, फिर हम कृष्ण बन सकते हैं, फिर हम नानक बन सकते हैं, फिर हम गौतम बन सकते हैं. Why? Because then nothing will bind us. All that ignorance which was there, all that ignorance which was touching our existence, that is lost, right? And that cannot be. ये मैं कल आपसे प्रभावित एक शब्द उठा लिया, इश्क कहा था कल परसों के इन्होंने अपने इंट्रोडक्टरी भाषण में. मैं ध्यान रखती हूँ तुम लोग क्या बोलते हो. तो ये इश्क नहीं आसान, आग का दरिया है, लांग के जाना है. तो ये जो सत्य की खोज है ये आसान नहीं होती, ये इश्क जुनून ही होता है, विच इज नॉट टू बी स्टॉप्ड बाई एनी थिंग. इट इज द अनस्टॉपेबल क्वेस्ट ऑफ द ह्यूमन एंडेवर विच विल टेक यू टू दैट हाइट वेयर इट्स नॉट डिफिकल्ट फॉर यू टू बिकम अ नानक. इट इज नॉट डिफिकल्ट फॉर यू टू बिकम एन ओशो. इट इज नॉट डिफिकल्ट फॉर यू टू बिकम whosoever you want to be. No full stops then, right? So ignorance is not a bliss in this discipline at least. It can be a bliss in politics. It may be a bliss when you have to collect the data, but not when you are dealing with the business of knowledge. Ignorance can never be bliss, and least so in the discipline of yoga. ये सब पास्ट की बातें हैं, ये सब हमें योग के बारे में हमारे पास्ट में सिखाया गया कि योग क्या है, धर्म है. कौन सा धर्म? परस्यूट्स क्या है योग के? पुरुषार्थ, चतुष्ट मार्ग चतुष्ट. कौन सा मार्ग चतुष्ट? धर्म अर्थ काम मोक्ष. धर्म ज्ञान भक्ति कर्म, वो जो आप अष्टा आठ, वो श्री अरविंदो जी ने जो कहा पूर्ण योग. तो पूर्ण योग में ये उनमें से चार ही हैं, दो और हैं, परंतु पूर्ण योग में ये सब कुछ शामिल होगा. योर नॉलेज ज्ञान, धर्म ज्ञान भक्ति एज वेल एज कर्म. इट्स नॉट अ सिंगुलर पाथ. कर्म कैन नॉट, कर्म मूविंग विदाउट धर्म will be a disaster. Dharam moving without karam will not move. Movement will not be possible if karam is not there, right? And if you do not have the passion of a bhakt, then you will be lesser being. Diwane nahi ban paoge, ishq nahi kar paoge is discipline ke saath. यदि इश्क करना है इस डिसिप्लिन के साथ, तो आपको भक्ति का मार्ग पता होना चाहिए कि भक्त होता कौन है. भक्त वो होता है, कौन होता है? जो इश्क करता है. कैसा इश्क? क्या, कौन होता है भक्त जो इश्क करता है? वेरी गुड. पर कैसा इश्क? इश्क कौन करता है? इश्क हकीकी, हकीकत के साथ. और जो दूसरे वाला है वो मिजाजी से कहीं हकीकी नहीं शुरू होता. तो मिजाजी भी और हकीकी भी, दोनों के दोनों, ठीक है? छोड़ना नहीं कभी किसी चीज़ को. संपूर्ण पूर्ण योग, जिसको मिजाजी नहीं करना आता वो हकीकी कहाँ से कर लेगा? ये बात याद रखिएगा, ठीक है? सॉरी थोड़ा दूर चले गए थे. जवाब ना दिया होता ना तो मैं पास पास रहती. थैंक यू. एंड देन इज कर्म, सॉरी ज्ञान. नाउ ज्ञान के बारे में थोड़ी देर बाद बात करूँगी जब हम साइंस के विषय में बात करेंगे. सो अल्टीमेट रियलिटी इज it yog transcends the barriers of simple logic, reason and sensuous apprehension. If these three are your only instruments,
Then history of yoga tells us, the yoga of yesterday tells us that if these three are your only instruments of getting knowledge, then you will not be able to understand the completeness of yoga, the totality of yoga. यदि योग को संपूर्ण रूप में आपको समझना है तो इन सब से परे निकलना होगा, इनको जानना होगा. वही बात जो हमने शुरू की थी कि इश्क हकीकी अगर करना है तो इश्क मिजाजी लाजमी है. वहाँ से शुरू करोगे. जब आपको यही नहीं पता कि मिजाजी क्या है तो उसको लांघोगे कैसे? हाउ विल यू ट्रांसेंड, हाउ विल यू ब्रेक दोज बैरियर्स? बट वही फंस के नहीं रह जाना, दैट इज इम्पॉर्टेंट, राइट? सो यू हैव टू मूव फ्रॉम सिंपल लॉजिक. येस, यू मस्ट नो वट इज सिंपल लॉजिक, यू मस्ट नो वट इज रीजनिंग, यू मस्ट नो वट इज सेंसुअस एप्रीहेंशन. सेंसुअस इज फाइव सेंसेस, पांच जो हमारी ज्ञानेन्द्रियाँ जिसको कहा जाता है, पता है ना पांच वाली? वो सांख्य दर्शन पढ़ा है ना? तो पांच जो सेंसुअस हमारी कैपेबिलिटीज हैं वो बराबर काम करती होनी चाहिए. बट ओनली एंड ओनली सेंसुअस एप्रीहेंशंस, ओनली एंड ओनली लॉजिक, ओनली एंड ओनली रीजन will be insufficient for us to be grasping the total picture of yoga, right? Then what is it? It is more than mere intellectual understanding. जो हम कर रहे हैं, अगर तो कुछ घट रहा है तो बात ठीक है, वरना this is only a mere intellectual exercise. Mere intellectual exercise will not be sufficient enough. Then what is it? It is more than mere intellectual understanding. It has to transcend that barrier also. And then realization of truth. I will go a step further. Not only realization of truth, but actualization of truth. मैं घुमा फिर आके अपने PhD के टॉपिक पे तो आना होता है ना. Self actualization was my PhD topic. So I will force you people to think about that. That not only realization of truth, नानक याद आ जाते हैं, टैगोर याद आ जाते हैं, जब वो कहते हैं कि सच्चों ऊपर सबको ऊपर सच आचार, truth is highest, but higher still is truthful living. Yes, truth is the highest. Who says truth is on the lowermost pedestal? But there is one thing more than that also, living that truth, not just knowing it. You have to live that. Unless and until you live it out, आप योग के विद्यार्थी नहीं बन सकते. योग तो जी जाने का नाम है. योग तो उसको वास्तविकता में तब्दील कर जाने का नाम है. तो उसके बाद इंटेलेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग से ऊपर बढ़ करके आपको रियलाइजेशन ऑफ ट्रूथ होनी चाहिए. एंड देन आई विल एड टू इट दैट एक्चुअलाइजेशन ऑफ ट्रूथ होनी चाहिए. जब आपको मालूम ही पड़ गया कि ये सत्य है, तो फिर सत्य के मार्ग पे चलना मुश्किल क्यों हो? वो युधिष्ठिर बन जाओ जिन्होंने कहा था कि गुरुजी पाठ याद नहीं होता. क्यों नहीं? अरे युधिष्ठिर इतना सिंपल पाठ था, क्यों नहीं याद होता तुम्हें? क्या बात थी? कौन सा पाठ था? याद है आपको? याद है कौन सा पाठ था? हम फिलॉसफी के अध्यापक जवाब देंगे तो मैं तो फेल होंगी होंगी ना. हाँ बोलो बच्चों, क्या पाठ था जो युधिष्ठिर को? मैं अब बच्चे कहना शुरू करूँगी, शायद ये अपने आप को बड़ा समझे थोड़ा, पर ये कहेंगे हम तो आपके सामने बच्चे ही हैं. हाँ जी बोलो, क्या पाठ था युधिष्ठिर का जो याद नहीं होता था और गुरु जी को कहा था उन्होंने? गुरु कौन थे उनके बला बाय द वे? द्रोणाचार्य. शुक्र, शत शत प्रणाम. तो गुरु द्रोणाचार्य को कौन सा पाठ कहा था उन्होंने कि याद नहीं होता? पाठ था सदा सत्य बोलो, है ना? मैंने तो शायद भाई चौथी पांचवी की क्लास में पढ़ी थी ये कहानी, तो शुक्र है खुदा का अभी गई नहीं है ये. तो उन्होंने कहा कि सबने कहा गुरुजी पाठ याद हो गया, पाठ याद हो गया. युधिष्ठिर रोज़ आते और कहते कि गुरुजी पाठ याद नहीं हुआ. तो गुरुजी एक दिन झुंझला गए, कहते इतना सरल सा पाठ क्या तुम्हें याद नहीं होता? तो कहते गुरुजी
बड़ी कोशिश करता हूँ सत्य बोलने की, बोला नहीं जाता, कहीं भटक जाता हूँ। दैट इज एक्चुअलाइजेशन, राइट। जानना कि सत्य है वो एक बात, वो रियलाइजेशन ऑफ ट्रूथ, पर उसको जी जाना वो उससे बड़ी बात, और वही योग है। योग इज लिविंग दैट लाइफ विच यू नो इज ट्रूथफुल, एंड ट्रस्ट मी वाकई में बहुत कठिन है, जी जाना बहुत कठिन है। हर रोज पढ़ते हैं क्रोध करना नहीं चाहिए, पर माथे पे बल हैं कि जाते ही नहीं। तो जब तक माथे के ये बल हटेंगे नहीं, योग नहीं आएगा। तो नॉट ओनली रियलाइजेशन ऑफ ट्रूथ बट एक्चुअलाइजेशन ऑफ ट्रूथ, देन ट्रूथ ऑफ बीइंग। जय कृष्णमूर्ति, कभी भी जीवन में तुम्हें टाइम मिला बच्चों तो ज़रूर पढ़ जाना। अभी नहीं, अभी बहुत कुछ है करने को, अभी शायद समझ भी कम आएगा, पर जय कृष्णमूर्ति को ज़रूर पढ़ना। बीइंग, इट्स नॉट ओनली बी विच इज़ इम्पॉर्टेंट, इट इज़ बीइंग विच इज़ इम्पॉर्टेंट। लिविंग दैट ट्रूथ, उस सत्य में निरंतर जीते जाना। और फिर योग की तो शर्तें बड़ी कठिन है। महर्षि पतंजलि ने पता नहीं क्या क्या दर्ज कर दिया कि स्थित प्रज्ञा, गीता भी कहती है स्थित प्रज्ञा हो जाओ। महर्षि पतंजलि भी कहते हैं कि वो धर्म में एक समाधि। अरे धर्म में एक समाधि ही नहीं लगती, धर्म में एक तो कहाँ से लगेगी ना। तो इट इज़ ए कॉन्स्टेंट मेंटेनेंस एट दैट स्टेज, दैट इज वॉट इज इम्पॉर्टेंट। And again, our history tells us that it is the combination of Sat, Chit and Anand. I have not brought that slide of Panchkosh. I believe all of you know about Panchkosh. So it is a combination of all the faculties of human personality moving from Annamaya Kosh to Anandamaya Kosh, which is important. And at the involvement of the Sat, the Chit, and then the Anand, that is what totality of yoga is. And it has been told to us by the concept of yoga, which had already been there through the past. Dr. Radha Krishnan, naam to suna hoga aap sabhi ne. Kaun the? कौन थे भी कि नहीं कि हैं, हुए थे कभी, कहाँ, यूएसए में, हिंदुस्तान में, कौन थे वो, कौन था वो, कौन था बोलो भाई, नहीं पता। नहीं भाई, 5 सितंबर की छुट्टी होती है, 5 सितंबर की छुट्टी होती है ना। हाटी, वेरी गुड, टीचर्स डे, तो वो उनका जन्मदिन था उस दिन, इसलिए टीचर्स डे होता है। और भारत के क्या थे वो, वेरी गुड, सेकंड प्रेसिडेंट थे, और सबसे बड़ी बात उससे पहले कार्यरत थे वो मद्रास विश्वविद्यालय में। और कहा जाता है कि जब वो प्रधानमंत्री, वो सॉरी राष्ट्रपति निवास पे आए थे, तो उस जमाने में गड्ढा गाड़ियाँ होती थी, तो कितनी गड्ढा गाड़ियाँ उनकी किताबों की थी जो उनके साथ आई थी। सच ए लर्नड पर्सन ही वॉज, right? And we are proud to have, we are proud inheritors of that heritage where Radhakrishnan was, is and will be. Radhakrishnan ji is a part of our heritage, and he writes, from the beginning Indian felt that truth was many-sided. Please remember these words. And different views contained different aspects of truth which no one could fully express. कभी कोशिश मत कर जाना कि तुम बहुत बड़े ज्ञानी हो गए हो और तुम संपूर्ण हो गए हो। बुद्ध को याद जरूर कर लेना उस समय जब वो कहते हैं नेति नेति। जब तुम डिस्क्राइब कर देते हो किसी भी चीज़ को, तो फिर वो सत्य से नीचे ही रह जाता है। संपूर्ण सत्य perhaps is always, truth is inordinate in nature. Why? Because truth is always in the process of being made. There is no final word about truth. बड़े बड़े विज्ञानी, आइंस्टाइन क्या कहा था उन्होंने, I am like a small child,
collecting pebbles of knowledge at this, collecting pebbles at seashore of knowledge. ज्ञान तो अथाह समुद्र का नाम है और समुद्र की गहराई चौड़ाई या उसकी विशालता भला कौन नाप सका है, आपकी मशीनें भी नहीं नाप सकी, है ना। तो वो है जो राधा कृष्णन जी कह रहे हैं कि डिफरेंट व्यूज कंटेन डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ ट्रूथ विच नो वन कुड फुली एक्सप्रेस। ही वॉज देयरफॉर ही इज टॉकिंग अबाउट अ स्टैंडर्ड इंडियन कैरेक्टर, ही इज टॉकिंग अबाउट एन इंडियन बीइंग। दैट इंडियन वॉज ऑलवेज विशाल थे हम, है नहीं, अनफॉर्चुनेटली कहना पड़ता है कि हम विशाल, हम वो नहीं रहे जो हम थे। तो कहते हैं कि जो इंडियन राधा कृष्णन जी, आई एम हैप्पी ही वॉज नॉट, ही इज़ नॉट लिविंग टू सी द कंटेम्प्ररी इंडियन टूडे, बिकॉज मच पेन्ड ही माइट हैव बीन टू सी अस बिहेविंग द वे वी आर बिहेविंग, राइट। सो ही सेज दैट इंडियन इज, इंडियन नोज देर आर मेनी साइड्स ऑफ ट्रूथ, देर इज नॉट अ सिंगल कलर ऑफ ट्रूथ, मेनी ह्यूज टूगेदर मेक द कंप्लीट ट्रूथ, वन थिंग, एंड सेकेंडली दैट totality which perhaps is beyond the comprehension of any single human being, and truth will always remain incomplete for that matter. It will, why? Because it is always in the process of being made. And then he says that he was therefore such an Indian who could understand all this, was therefore tolerant and receptive of other views. He will never say no to other views. He will always try to learn as to what is the other's views and other views also. There is a difference. Other's views and other views. दूसरों के विचार क्या है और दूसरा विचार क्या है, उसके लिए हमेशा वो कहते हैं, आदरणीय सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन जी कहते हैं कि हिंदुस्तानी, जो टिपिकल हिंदुस्तानी है, वो इस बात के लिए हमेशा, उसका हृदय बड़ा विशाल है, वो हमेशा तैयार रहता है वो दूसरा आस्पेक्ट जानने के लिए। क्यों? दीवाना है वो, सत्य का दीवाना है, उसको तो सत्य जानना है, उसको ये नहीं जानना कि मेरा सत्य तुम्हारा सत्य क्या है, उसको संपूर्ण सत्य जानना है। सो दैट इज हाउ ही डिस्क्राइब्स इंडियन, एंड दैट इज व्हाट हेरिटेज वी हैव ग्रास्प्ड फ्रॉम योग, यू नो, इन अवर पास्ट। एंड आत्मा बुद्ध की तो बात ही क्या करनी है। तो बुद्धिस्ट वे ऑफ फोर एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ टॉक्स अबाउट एम्पिरिकल रियलिटी, प्रैक्टिकल रियलिटी जिसको आप कहते हैं, यथार्थवाद, कि क्या बिकता है। आजकल के बाजार में तो झूठ ही बिकता है, तो साहब क्या झूठ बेचने चले जाओगे, झूठे बन जाओगे? यथार्थ तो यही है कि झूठ बिकता है, तो फिर क्या करोगे? पर ये रियलिटी है कि झूठ बिकता है, ठीक है। तो एम्पिरिकल रियलिटी, सेकंड इज द वर्ल्ड विद फॉर्म, द वर्ल्ड विच इज परसीव्ड थ्रू फाइव सेंसेस, पांच ज्ञान इंद्रियों के माध्यम से जो दुनिया हमें दिखाई देती है, द वर्ल्ड विदाउट फॉर्म, स्थूल और सूक्ष्म, टू बी वेरी स्पेसिफिक इन द टर्म्स ऑफ सांख्य दर्शन, एक स्थूल सत्य और साथ ही सूक्ष्म भी सत्य है। तो वो संपूर्ण सत्य जो है, स्थूल और सूक्ष्म, द वर्ल्ड विद द फॉर्म स्थूल एंड द वर्ल्ड विदाउट फॉर्म सूक्ष्म। मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ, दिखा तो कट के, मैं किवें दिखावे, नहीं देख सकते तुसी, क्यों? क्योंकि वह सूक्ष्म है, वो विदाउट फॉर्म है। अब माँ को तुम कहते हो कि अगर तुम मुझे प्रेम करती हो तो आईफोन 12 लेके दो, भाई प्रेम आईफोन 12 से नहीं भापा जाएगा, प्रेम तो महसूस करने, वो विदाउट फॉर्म है, वो चीजों में बट के नहीं देखा जा सकता उसको। तो द वर्ल्ड विच इज विद फॉर्म एंड द वर्ल्ड विच इज विदाउट फॉर्म एंड द ट्रांसेंडेंटल रियल, और फिर एक वो सत्य जो इन सब सत्यों के पार जाता है। और उपनिष्टिक जो हमारा ज्ञान है, वो हमें चार अवस्थाओं की बात करता है, ये भी हमारे
यस्टरडे का जो योग था उसने हमें बताया। आपको मालूम ही होगा कि उपनिषदों जो है वो पूरा निचोड़ है योग का। तो उपनिषदों ने हमें बताया कि हमारी एग्जिस्टेंस की चार स्टेट्स, द वेकफुल स्टेट जिसको हम जागृत अवस्था कहते हैं, ड्रीमिंग स्टेट जिसको स्वप्न की अवस्था कहा जाता है, डीप स्लीप सुषुप्ति एंड अगेन ट्रांसेंडेंस। देयर इज लॉट ऑफ ओवरलैपिंग ऑफ कोर्स, जस्ट आई लाइक दिस पिक्चर सो आई ब्रॉट इट फॉर यू। इट्स जस्ट इन ऑफ कोर्स द फोर्थ स्टेज विल बी नोवेयर डिपिक्टेबल बिकॉज इट हैज टू ट्रांसेंड दीज। सो इट सेज दैट द पिक्चर सेज दैट एट जागृत बॉडी माइंड एंड आई द ग्रेट ईगो विल ऑलवेज बी देयर। स्वप्न में माइंड और आई होगा और तीसरे पे आई होगा और चौथे पे, जिसको फिर गुरबाणी कोट करूँगी कि मन जीते जग जीत, जिसने मन को जीत लिया वही, ऐसा नहीं है कि वो सिकंदर बन जाता है, पर वही है जो सत्य की प्राप्ति को पा जाता है। देन पुरुषार्थ ऑफ कोर्स, धर्म अर्थ काम एंड मोक्ष। धर्म पे ज़रूर रुकना चाहूँगी, पर्पसली रुकना चाहूँगी। धर्म वो कड़ा पहन लेने से मैं सिख हूँ, या जनेऊ धारण कर लेने से मैं हिंदू हूँ, या वो स्कल कैप ले लेने से कि मैं मुस्लिम हूँ, वो धर्म नहीं है, वो ठेकेदारी है। ये बात याद रखिएगा प्लीज़। वो ठेकेदार हैं, उनको ठेकेदार बने रहने दो। तुम योग के विद्यार्थी हो, तुम्हें धर्म का मायना पता होना चाहिए। हमारी तो संस्कृति यही कहती है, हमारे उपनिषद यही कहते हैं कि धर्म इज़ फॉलोइंग द राइटियस पाथ इज़ धर्म। जो भी सच, जो भी ठीक रास्ता अपनाना। ठीक क्या कहते हो कि मैं तो डटा हूँ जी गुरुद्वारे दी, बड़ू कौन गुरुद्वारे च नंगे सिर, दैट इज़ नॉट धर्म, वो रिचुअलाइजेशन है। तो धर्म तो वो है जो सत्य के मार्ग पे चल जाए, द वन हु फॉलोज द राइट पाथ, दैट इज़ द ओनली सिंपलिस्टिक डेफिनेशन ऑफ धर्म। धर्म फॉलो करते हुए, और ये भी लिखा गया हमारे उपनिषदों में कि सबसे पहला ज्ञान धर्म का ही होना चाहिए, उसके बाद आप उसको अर्थ समझाओ, फिर उसको पैसा बनाना सिखाओ, क्योंकि पैसा ज़रूरी है, पदार्थ ज़रूरी है जीवन को चलाने के लिए, और फिर काम। क्यों? क्योंकि उस समय तक उसको धर्म का भी पता होगा, वो कैपेबल भी होगा, अर्थ भी होगा उसके पास, वो इतना कामयाब भी होगा कि उसने अपने काबिलियत पैदा कर ली है, फिर उसकी इंजॉयमेंट तीसरे नंबर पे आती है। और जब इंजॉयमेंट हो चुकेगी उसके बाद फिर मोक्ष। वो कहते मैं जोगी, मैं तो भोगी नहीं है। वो कहते जो भोगी ही नहीं वो जोगी कैसे बनेगा? तुमने ग्रहण ही क्या किया था जो छोड़ा? व्हाट इज इट दैट यू ट्रांसेंडेड? इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर यू टू अडॉप्ट समथिंग इन ऑर्डर टू ट्रांसेंड दैट। अगर किसी बैरियर को क्रॉस करना है तो बैरियर तक पहुंचना तो लाजमी है ना, तो वहां तक पहुंचने के बाद ही ट्रांसेंडेंस आती है। देन पुरुषार्थ इज चार्टेड बाय मोर देन मियर इंटेलेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग, इट हैज टू बी प्रैक्टिकल रियलाइजेशन ऑफ ट्रूथ, बट आई विल ऐड एक्चुअलाइजेशन ऑफ ट्रूथ आफ्टर दैट, ट्रूथ ऑफ बीइंग एंड रिलेशनल ओरिएंटेड। पुरुषार्थ इज ऑलवेज रिलेशनल ओरिएंटेड। संन्यास ले लेने का नाम पुरुषार्थ नहीं है, एटलीस्ट दैट इज द अंडरस्टैंडिंग विच आई हैव। संन्यास लेना क्यों, किसके लिए, सन्यासी बन क्यों रहे हो, किस काम आपका वो ज्ञान यदि आप उसको अप्लाई नहीं करते। एक होती है ना अप्लाइड नॉलेज, अगर वो अप्लाई ही नहीं हो रही केवल अपने लिए, क्या तुमने इतनी क्षमता है कि जहाँ तुम जाकर के अपनी बंदगी करो तो तुम पूरी मानवता को निजात दिलवा सको? अगर है उतनी पावर तो चले जाओ, निकल जाओ, पर अगर उतनी पावर नहीं है तो फिर यही रह करके लिव इन द क्विगमायर, अंजन माय निरंजन रहिए जोग जुगत एमे पाइए। लिव इन दिस क्विगमायर, लीड द डेली लाइफ एंड देन बी अबाउट इट।
दैट इज वॉट इज योग राइट. सो रिलेशनल ओरिएंटेड, तुम्हारी माँ है, तुम्हारा बाप है, तुम्हारा भाई है, तुम्हारी बहन है, तुम्हारे मानवता के संबंधी है, तुम्हारा देश है, तुम्हारा समाज है, तुम्हारा मुल्क है, तुम्हारे भाई बंधु है, तुम्हारा जीव जंतु जगत है, क्या करते हो, क्या क्या रिश्ता बनाया तुमने उनके साथ, और उन रिश्तों को बचाने के लिए क्या किया तुमने. ये यहां से पुरुषार्थ आएगा. अकेले रह करके पुरुषार्थ आना इज नॉट पॉसिबल. So what is it? It is more than mere intellectual understanding, realize, sorry, this is, I believe, a repetition. So coming to today, that was yesterday. I feel so good that we have such a great heritage. एक बात हुई कि कई बार जब इंडिपेंडेंस हो रही थी तो आपको याद है ना कि एक ज़माना था जब हमारे यहाँ पादरी आया करते थे हमें पढ़ाने के लिए कि हमें धर्म सिखाएं. तो मुझे वो भूल गया कि राइटर कौन था, पर उसका नक्शल बताती हूँ. तो एक राइटर है जिसने लिखा कि अरे बेवकूफ मत बनो, तुम मालूम है किन लोगों को जाकर के सिखा रहे हो, किसे, तुम्हारे ये जो तुम धर्म प्रचारक भेज रहे हो ना, वो इस तरह प्रतीत होता है कि मानो बहुत बड़ा पहाड़ हो और उस चोटी पे वो सभ्यता खड़ी है और वो नीचे खड़े होकर के उसके ऊपर पत्थर फेंक रहे हैं, वो कभी भी वहाँ तक पहुँच नहीं पाएंगे. We should say it with all humility. We should not, you know, we should, दिमाग नहीं हमारा खराब हो जाना चाहिए कि हमारी हेरिटेज इतनी स्ट्रॉन्ग है, और शायद कुछ हद तक हमारा दिमाग खराब हो भी गया है, तो दिमाग नहीं खराब करना. But we are the proud inheritors of such a grand heritage which taught us way back, since times immemorial, it taught us how to live life. What is वो art of living आजकल बड़ा महंगा कोर्स चल रहा है, तो वो सिखा रहे हैं, पर हमें तो हमारे पुरखे सिखा गए कि आर्ट ऑफ लिविंग क्या है. वो सिर्फ पढ़ने से नहीं आता, वो करने से आता है. और ये भी वो बता गए थे कि भाई जीवन जीना है, केवल पढ़ना तो हमारे यहाँ था ही नहीं, हमारे यहाँ तो काम करना ही होता था. तो वो आज फिर हम कहाँ पहुँचे हैं, थोड़ा देख लें. ये तस्वीरें तो बड़ी आम होती हैं, है ना. तो आज का योग हमारा यहाँ से शुरू हो रहा है कहीं से सटल. आई डोंट नो वेदर इट इज़ विजिबल टू अस इन द रेलम ऑफ योग टुडे और नॉट. नाम तो बहुत होता है, मेडिटेशन कैंप भी बहुत लगते हैं, और वो वहाँ क्या विपसना और पता नहीं कहाँ कहाँ, और क्या वो इंडोनेशिया, थाईलैंड, बैंकॉक, पता नहीं कहाँ कहाँ, रिवर साइड पे, सी साइड पे मेडिटेशन बहुत चलती है. डू वी रियली रीच देयर वेयर वी हैव टू रीच? Do we really know what is the subtle? क्या हमारी इतनी क्षमता है, इतनी पावर्स है कि हम कहें और कुछ हो जाए? वाक्य सिद्धि है वन ऑफ द थिंग्स. ऑफकोर्स सिद्धियों से तो हमें बहुत आगे निकलना है, सिद्धियों में फंस के रह गए तो फिर तो बात ही नहीं बनेगी. तो सटल, डू वी रियलाइज दैट सटल? आई फील इट इज़ लॉस्ट इन द ये जो चकाचौंध की हमारी दुनिया है, उसमें कहीं गुम हो गया. आई एम सॉरी, we are using it as a pseudoscience. क्यों हम साइंस बनना चाह रहे हैं? अक्सर हर तीसरा टॉपिक योग का जो होता है, कोशिश लगी रहती है. वो स्वामी रामदेव जी की एक बार मैंने इतनी मोटी किताब जिसमें पता नहीं 150 से 200 रिसर्च पेपर छाप रखे थे उन्होंने, वो बात अलग थी कि हर तीसरा पेपर उनकी कोई फॉरेन की स्कॉलर है उसके नाम से छपा था, और डेटा ऐसा था जिसके ऊपर विश्वास नहीं कर सकते. आई एम सॉरी टू से बट दैट इज़ अ फैक्ट कि वो डेटा जो था वो अनरिलायबल था. पर क्योंकि कोई नाम इतना बड़ा है कि कोई चैलेंज नहीं करता. वैसे मैंने कहीं चुपके से सिलेबस में डाला था कि क्रिटिकल अप्रिसिएशन ऑफ फॉरेन पर्सनालिटीज, पर हम इतने प्रभावित हैं कि हमारी जरूरत ही नहीं होती कि हम सवाल तो पूछ सकें. पर फिर भी मैं हिम्मत करके जुटा के पूछती हूँ कि हम साइंस क्यों बनना चाह रहे हैं? हम क्यों अपने आप को विज्ञान का दर्जा ही देना चाह रहे हैं? तुले हुए हैं हम कि हम विज्ञान समझें इसको. ऐसा नहीं है कि मुझे विज्ञान से कोई एलर्जी है, ऐसा नहीं है कि हमारे पास्ट में हमारा जो यस्टरडे ऑफ योग था, जो हमारी योग ट्रैजेक्टरी में, उन्होंने कभी नहीं कहा कि आप विज्ञान से गुरेज करें. रादर दे सेड कि जिसको विज्ञान नहीं आएगा वो
वो क्या नहीं प्राप्त कर सकेगा, वो ज्ञान नहीं प्राप्त कर सकेगा। हमारे यहाँ परंपरा है पराविद्या और अपराविद्या की, कि दोनों लाजमी समझी जाती हैं, विज्ञान को लाजमी समझा जाता है, पर विज्ञान हमारे यहाँ हमारी जो पास्ट परंपरा थी उसमें विज्ञान को लोअर दर्जा था, ज्ञान को ऊपर का दर्जा था, कि ज्ञान विज्ञान ज्ञान के दायरे में शामिल है, पर हम सिर्फ विज्ञान तक एम्पिरिकल स्टडी हो, क्यों मेरी बात कोई मानने को तैयार क्यों नहीं होता, क्यों मुझे एविडेंस क्यों जुटाना पड़े। हम इतने इतने अपने आप की, हमने अपनी मार्केट वैल्यू इतनी डाउन कर ली है कि मैं कह रही हूं तो कोई बात नहीं मान रहा, क्यों मुझे उसका सबूत देना पड़ रहा है। तो आई थिंक टुडे वी हैव रिड्यूस्ड योग इनटू अ स्यूडो साइंस, वी वांट टू कॉपी इट इन द साइंसेज एज वेल एज इन द साइंसेज इट ट्राइज टू पेनफुली टू गेट एक्नॉलेज्ड एज अ साइंस। पीछे पीजीए के भी लेक्चर हुए, अभी भी चल रहे हैं वो सब भी, पर टाइम एंड अगेन यू नो एम्पिरिकल, आई एम नॉट अगेंस्ट एम्पिरिकल स्टडीज, माइंड इट, आई से दैट यस एम्पिरिकल स्टडीज शुड बी देयर, दे शुड बी द बेसिस, बट मूव बियॉन्ड दैट, वो बेस बना करके उसके आगे निकल जाओ, इसको केवल साइंस तक का दर्जा देने पे सीमित मत रखो। ये ऐसा विज्ञान, ऐसा ज्ञान नहीं है जिसको आप केवल विज्ञान कह के चला दो, पर अनफॉर्चुनेटली आज हम हैं उस स्टेट में। यस, फिजिकल स्ट्रेन इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट इज़ ओवरवेलमिंगली प्रेजेंट। आप योग की कोई भी पिक्चर देखो, योग का नाम डालो, आपको पॉस्चर्स आ जाएंगे। आई एम नॉट सेइंग पॉस्चर्स आर नॉट इम्पॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, बट unfortunately not the be all and end all of yoga. Meditation is more for the market, I believe. I know at times I become very cynical. I know cynicism is not good, but this is what the reality is. Meditation bhi bikne lag gayi hai, meditation bhi market band ho gayi hai. Kin ki meditation karke aaye ho? Buddha dharma walon ki, के वो श्री श्री की, के स्वामी जी की, कौन से वाले स्वामी जी, भगवे कपड़े वाले, पीले कपड़े वाले, बिना कपड़े वाले। अब मेडिटेशन के भी रंग होते हैं, मुझे नहीं मालूम, पर आजकल है, ये हमारा आज का योग है। देन हेल्थ साइंसेस, यस वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज द ग्रेटेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ योग टू बी यूज्ड at all the three levels of medical sciences, that is preventive, curative, less of curative of course, but still some contribution, and restorative. So these three are the realities of the contemporary yoga, which perhaps in the past it was not there, and I don't know, pictures keep coming to my camera and I keep using them, nothing is mine, all taken from the IT industry. When I clicked, this picture came and I used it. So transcendental, you know, is lost in the maze of colors which we have chosen for yoga to be in. We are trying to give different colors to yoga, and I believe that in that effort to give different colors to yoga, ye raj yog hai, ye फ्लाड़े का योग है, ये उनका योग है, ये हरिद्वार वालों का है, ये ऋषिकेश वालों का है, ये बोधी वाले का है, ये चोटी वाले का है, ये महात्मा जी का है, तो इतने कलर्स हमारे पास योग के, हालांकि मुझे लगता है कि योग के रंग नहीं है, योग कोई ऐसा नहीं है जो अलग अलग रंग में रंगना, लाल कपड़े पहनने, काले कपड़े पहनने, पीले कपड़े पहनने, आई डोंट नो। सो आई बिलीव ट्रांसेंडेंटलिज्म विच वॉज द एसेंस ऑफ योग in the past, and which I think that is the reason that why kehna badi tension ho rahi hai, kehne ki hoya yoga di class hi na miss ho gayi, je yoga di class miss ho ke tension hi honi hai, agla shabd main nahi kahangi kyunki still you know I have earned my livelihood from this college for so many years, so I respect that, पर फिर भी तुसी आप दे बच्चों कहते लाना तो फिर योगा ते
जी योगा ने टेंशन ही देनी है। रोशन सर की क्लास सी 5 बजे, हाँ तो मिस हो गया होगा एक आसन तो उतना की होया कल करा देंगे। इन्ना सहज आ गया थोड़े च। रोशन सर दी नहीं चल किसी और दी सी मेरे वर्गे दे नहीं वो नहीं आया। वाई बिकॉज समवेयर वी आर लॉस्ट इन द कलर्स विच वी आर पेनफुली ट्राइंग टू गिव टू द योग राइट। सो ट्रांसेंडेंटलिज्म विच हैड टू ब्रेक द बैरियर्स, वी डोंट हैव टू क्रिएट द बैरियर्स, वी हैव टू ब्रेक द बैरियर्स। सो दैट बट अनफॉर्चुनेटली दैट इज द रियलिटी। एंड मोर इम्पॉर्टेंटली बिकॉज हम तो बीत एटलीस्ट आई एम मैं तो बीत चुकी नस्ल हूँ, भविष्य तुम्हारा है। सो टुमोरो विच कलर यू विल गिव टू योग दैट बिकम्स वेरी इम्पॉर्टेंट। एंड फॉर दैट आई हैव ब्रॉट अ फ्यू पिक्चर्स ऑफ टुमोरो। एक्चुअली वो जो पिक्चर थी मैं ला नहीं सकी जिससे प्रभावित होकर मैंने ये टॉपिक लिया था। आप सब व्हाट्सएप का ज़माना है, आप सभी देखते होंगे कल परसों के व्हाट्सएप की जो वो क्या कहते हैं रवीश कुमार जी जो यूनिवर्सिटी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है ना, तो अरे ढूंढने मतलब जाना कोई यूनिवर्सिटी नहीं है। तो व्हाट्सएप पे कल परसों एक वो फॉरवर्ड था 5G टेक्नोलॉजी की एडवर्टाइजमेंट थी चाइना में। यस क्या था बोले बेटा जरा डिस्क्राइब करो उसको प्लीज़ मेरे लिए ऊँचा से बोल दो। तो उसमें एक वो एडवर्टाइजमेंट में एक तस्वीर दिखाते हैं ना, किसकी है वो तस्वीर भला? हाँ हाँ शावश खान बोल रहा है यहाँ पे। हाँ बोलो बेटा जरा सबको। हाँ एक शेर 5G टेक्नोलॉजी आपको मालूम ही है ना, 4G तो हम सब इस्तेमाल कर ही रहे हैं। अब अगला वाला हमारे दादा परदादा जी 5G होंगे। तो सॉरी आई एम यूजिंग वेरी रफ लैंग्वेज टुडे। तो वो 5G टेक्नोलॉजी की एडवर्टाइजमेंट है, उसमें एक पासर्स बाय गोइंग फ्रॉम मार्केट प्लेस, हाँ, और ऊपर स्क्रीन होती है। तो 5G टेक्नोलॉजी के माध्यम से वो जो वर्चुअल शेर है, असल में शेर नहीं है पर शेर है वहाँ पे, और वो शीशा तोड़ के वो बाहर निकलता है और नीचे जो सारे मेरे जैसे कमज़ोर दिल के व्यक्ति जो हैं वो डर जाते हैं, है ना। तो ये हमारा फ्यूचर है, ये हमारा भविष्य है जिसकी तरफ हम अग्रसर हैं। तो आगे आपने विचार करना है, आपके चैलेंजेस बहुत बड़े हैं। एक तरफ वो पूरा ज़माना है, एक तरफ तुम चंद मुट्ठी भर हो, क्या करोगे मुझे नहीं मालूम, मैं तो बीत चुकी होंगी तब तक, ठीक है। तो चैलेंज है आपके सामने कि आप कौन सा रास्ता दोगे इस टेक्नोलॉजी के ज़माने में योग को। 20-20 तो किसको भूलेगा, जो जी लिया 20-20 वो कोई नहीं भूल सकता कि हमने क्या किया, हम कहाँ पहुँचे। तो ये हमारा जो भविष्य है, कम से कम इमीडिएट फ्यूचर, एटलीस्ट वी आर स्टिल, नया स्ट्रेन आ गया लंदन में एंड इट्स परहैप्स गॉड फॉरबिड दैट 2021 बिकम्स अ लार्जर चैलेंज देन 2020। सो वायरस भी हो गया और हमारे पास वो क्या जी इंडस्ट्री ने हमारी ने वैक्सीन भी निकाल दिया। तो हम तो किस्मत वाले हैं कि भारत में रहते हैं, हमारी सरकार तो हमें मुफ्त का वैक्सीन भी दे देगी। तो इस दुनिया में हम रहने जा रहे हैं और ये कोविड ने हमें कहा जो हम शायद भूल चुके थे, अगर हमें यम नियम याद होते तो शायद कहीं इसकी नौबत ही ना आती, है ना। पर यम नियम कौन पढ़ाता था योगा में, योगा कोई वैसे सत्य शौच ये क्या बातें हैं, ये कोई योग की बातें थोड़ी ना। योग में तो वो अष्टवक्र की तरह कितने वो मोड़ खोड़ खाता था अष्टवक्र, 8 हैं, 8 जगह से मोड़ लेना हम तो कहते थे कि योगी है। तो अगर हम शायद यम नियम याद रखते तो ऐसा कम से कम हिंदुस्तान में तो बचा लेते, दुनिया भर में नहीं। और अगर हम विश्व गुरु बन जाते तो शायद दुनिया में ही इसको बचा सकते थे, है ना। पर ये हमारा भविष्य है जिसमें हमें ये बेसिक चीज़ें याद रखनी होंगी। तो 2021 में कौन से रंग हम भरेंगे ये हमें देखना होगा। और कितनी स्पीड
देखो ना, जो इतने हजारों लाखों की स्पीड थी वो अब हम एक सेकंड में पूरी करने जा रहे हैं। ये हमारी रफ्तार है जीवन की, जिससे हम चलना चाह रहे हैं। चाह क्या रहे हैं, ऑलमोस्ट पहुंच ही गए हैं। अगले साल सबके पास 5G होगा। तो उस रफ्तार के साथ क्या हम मैच कर पा रहे हैं, क्या हम चल पा रहे हैं उसके साथ, क्या हमने अपने आप को भी इतने काबिल बना लिया है कि हम एक सेकंड में हमें पता चल जाए वो बच्चा कोने में जो बैठा वो क्या कर रहा है, वो जो घर में बैठा मेरे बारे में बुरा सोच रहा है वो क्या सोच रहा है, या भला सोच रहा है वो क्या सोच रहा है, क्या हमारी वेवलेंथ मैच कर रही है वहाँ पे, क्या केवल मशीन ही हमें बताएगी कि एक सेकंड में कहाँ का क्या होता है। दैट इज़ अ क्वेश्चन विच आई वॉन्ट टू पोज टू ऑल ऑफ यू। क्या हम वर्चुअल रियलिटी में जाएंगे, क्या हम ऑगमेंटेड रियलिटी में जाएंगे, या क्या हम मिक्स्ड रियलिटी में जाएंगे? ये चैलेंज है। क्या हमारा योग वर्चुअल रियलिटी का सामना कर पाएगा? मेरे फेसबुक पे 2000 दोस्त, पर जब मैं बीमार हुई तो खबर लेने आए 2। नहीं, 200 ने फ़ोन भी कर दिया था। सप्ताह में मेरे को यूँ देख रहे थे, अच्छा नहीं फ़ोन आ गया था। तो वो 3000 में से जब मुझे ज़रूरत थी तो केवल 2 थे। उनमें से भी एक को कोरोना ने रोक दिया, वो कहते नीचे रुको एक एक करके जाओ ऊपर। तो कौन सी रियलिटी सत्य है? क्या आपके लिए, आपके विद्यार्थियों के लिए सत्य की खोज और मुश्किल, मुझे लगता है कि और मुश्किल और कठिन होने जा रही है। अनलेस यू फाइंड अ वे आउट, अनलेस यू इवॉल्व योग एजुकेशन, योग टू दैट लेवल दैट यू कैन फेस दीज चैलेंजेस। आई एम नॉट सेइंग दैट स्टॉप इट, आई विल नेवर से दैट डू दिस, डोंट डू दिस, इट इज़ फॉर यू टू डिसाइड। मेरा काम, मुझे बहुत पुरानी बात है, आज से कम 20 साल पहले मेरी एक विद्यार्थी थी, वो कहती मैम आप बड़ा परेशान करते हो क्लास में। मैंने कहा क्या? कहते इतने सारे सवाल डाल देते हैं जो आप किसी का भी नहीं देखे जाते। तो मैं आपको भी सवाल, भारती मित्तल था उसका नाम, है भारती मित्तल, तो मैं भारती मित्तल को अक्सर याद करती हूँ जब ऐसे पड़ाव पर पहुँचती हूँ अपने लेक्चर में, कि मैं सवाल डाल रही हूँ जो आपको ढूंढने होंगे। योग अध्यापक, योग प्रचार्य आप बनने जा रहे हैं, आपको नए पैमाने तय करने होंगे कि आपको कौन सा योग सिखाना है, और वो सिखाने से पहले क्या करना होगा, क्या करना होगा सिखाने से पहले, खुद सीखना होगा उसको। आर यू लिविंग, आर यू एबल टू लिव दैट अप टू, इफ यू आर देन डेफिनेटली देयर इज नो क्वेश्चंस आस्क्ड, योर स्टूडेंट्स विल यूं करके पकड़ जाएंगे आपके स्टूडेंट्स पर, क्या आप जी रहे हो उसको। तो किस रियलिटी में जीना सिखाओगे अपने बच्चों को? रियल रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी, ऑगमेंटेड रियलिटी और मिक्स्ड रियलिटी? दीज आर द चैलेंजेस फॉर टुमारो, राइट? जस्ट टू गिव एन इंट्रोडक्शन, आई फेल्ट दैट ऑगमेंटेड रियलिटी माइट बी एन एलियन टर्म फॉर यू। इट्स अ न्यू इंडस्ट्री विच हैज़ कम अप, यू नो। उनका क्या है, वो कहते हैं हिंग लगे ना फटकड़ी रंग भी चोखा आवे। उन्होंने तो नया बिजनेस निकाल देना है, तो बिजनेस निकल चुका हुआ है, हाजरीन हाजिर है कि अब आप ऑगमेंटेड रियलिटी में जिया करेंगे, जिसमें आप जो 5G की मदद से कारगर सिद्ध होगी, और जिसमें आप एक्चुअल रियलिटी और वर्चुअल रियलिटी का मिक्स करके पेश किया करोगे। तो जो सारी सेंसेस, पर मुझे समझ नहीं आता कि वो शेर तो वहाँ था जो आया ही नहीं, पर लगा कि शेर आ गया। वो एडवर्टाइजमेंट देखना ज़रूर, बड़ी मज़ेदार है। वो शेर, हाँ वो शेर जो था ही नहीं पर लगा के आ गया। क्या ये जीवन सत्य है? क्या यही जीवन है जो हमारी अभिलाषा है? क्या यही जीवन की परिभाषा है? अगर है तो फिर खुल के जियो, अगर नहीं तो फिर इसको बदल डालो, हिम्मत करो। तो वर्ल्ड व्यू ये है हमारा आज का। बहुत मैंने कहा ना, कुछ पीछे पास्ट में भी ऐसा कहा गया था कि वातावरण जो होता है वो प्रभावित करता है। तो इस जीवन में हम रह रहे हैं, हमारा आर्थिक जगत जो है
Well, somehow it is governing us. So this is the new reality. जिसने रशियन रेवोल्यूशन की बात पढ़ी हो, जिसने कार्ल मार्क्स को पढ़ा हो, उसको पता है कि बुर्जुआइज क्लास कौन सी होती है, जो शोषण करने वाली क्लास होती है। तो आज की शोषण करने वाली क्लास ये नहीं है, पैदा हो चुकी है, हमने उसको अपना सर आँखों पर बिठा भी चुके हैं, इंक्लूडेड मी। मैं कोई अलग से थोड़े ना हूँ। जब हम ब्रांडेड चीज़ें ही पहनते हैं, जब हम एक खास क्लास को ही तरजीह देते हैं, जब हमारी घड़ी के ऊपर एक नाम लिखा होने से वो शायद बेहतर टाइम देने लग जाती है, जब वो HMT की होती है तो कारखाना बंद करना पड़ता है। तो ये बुर्जुआइज क्लास जो है, हमारा कॉरपोरेट सेक्टर बदल चुका हुआ है, विच इज़ रूलिंग द रूस्ट नॉट ओनली इन इंडिया। अंबानी अदानी सिर्फ यहाँ के नाम हैं, बाहर इनसे भी बड़े इनके बाप बैठे हैं। ये फेसबुक के जो रचेता हैं, ये जो बिल गेट्स हैं, जो कहते हैं कि मैंने इतना पैसा वैक्सीन के लिए दे दिया, वो जो इंडस्ट्री है दवाइयों की, फार्मास्यूटिकल्स, वो जो खिलवाड़ कर रहे हैं हम सब के साथ, दे आर रूलिंग द रूस्ट, राइट? सो इट इज़ टाइम दैट वी अंडरस्टैंड दैट हु इज़ गेटिंग एक्सप्लॉयटेड एंड हु इज़ द एक्सप्लॉयटर। द राइज ऑफ द न्यू प्रोलेटेरियट, आई टेक इट विद प्राइड दैट समथिंग इज़ हैपनिंग इन इंडिया which did not happen all over the world. ये जो कॉरपोरेट क्लास थी वो सारी जगह थी। अमेरिका में भी ये लॉज आए थे एक ज़माने में, कैनेडा में भी आए थे, इंग्लैंड में भी आए थे, बट nobody spoke. But I am so happy that India is speaking true to the colors of our soil, कि ये मिट्टी ही ऐसी है कि यहाँ से नए विचार जो है वो जाते हैं, और ख़ास करके जब मुद्दा जीवन जी जाने का हो तो ये मिट्टी चुप नहीं बैठती। मैं चाहती हूँ कि आप अपनी मिट्टी की खुशबू को पहचानो, मैं चाहती हूँ कि आप अपने इस मिट्टी के दामन को पकड़ो जितना पकड़ना ज़रूरी है, और उस दामन को जी जाओ, वहाँ से नया विचार, नई दुनिया, जो जीता रहने के लिए, जो ज़िंदा रहने के लिए, पूरी तरह ज़िंदा रहने के लिए लाजमी हो, उस तरह की दुनिया बना करके जाओ। द वर्ल्ड यू विच हैंड विल पावर एक्सचेंज, शक्ति किसके हाथों में दोगे तुम, इट इज़ इम्पॉर्टेंट। आगे राजा होता था, फिर डेमोक्रेसी आई, डेमोक्रेसी ने हमें वो ब्रेक्सिट हुआ, आई डोंट नो आप पढ़ते हो कि नहीं, ब्रेक्सिट ने इतिहास बदल दिया डेमोक्रेसी का। और क्या मजाल के फेसबुक के ज़रिए आप लोगों के माइंड पढ़ लो। मैं एक दिन कुछ मार्केट से लेकर के आई, जब घर आई तो दो मैसेज आ गए उस प्रोडक्ट के बारे में, इतनी इतनी पैर दबाई है तुम्हारे अंदर की इस कमर्शियल वर्ल्ड में, कि आप चुपके से कोई अपना सांस भी लेते हो तो तुम्हारा मेजर हो जाता है कि किधर को कहाँ गए थे। तो हुम आर यू गोइंग टू इंट्रस्ट द पावर विद, हु आर, समबडी हैज़ टू रूल, डेफिनेटली समबडी हैज़ टू रूल, बिकॉज मासेस कैन नॉट बी लेफ्ट जस्ट लाइक दैट, देयर विल बी एनार्की, बट हु इज इट दैट इज गोइंग टू रूल अस, दैट इज इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। थैंक यू सो मच, आई एम श्योर आई ओवर स्पेंड द टाइम, बट माफी चाहूंगी। So we are extremely grateful for such an illuminating talk, ma'am. Very articulately, very diligently, and very critically, she delved deeper into the concept and enlightened us with your light of your wisdom. Thank you so much, ma'am. The value given by you, values given by you are of immense significance, and we assure you we will try to imbibe them. Thank you so much. Now, thank you.